हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से आप सबका हमारे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज हम लेके आए हैं खांसने का चैलेंज वीडियो। तो चलो फ्रेंड्स, आप लोगों को दिखाते हैं और खांसने की जो ट्राई करते हैं। तो चलो स्टार्ट करें। तो वैसे तो सर्दियां चल रही है, कभी कभी जो हमें खांसी आती है, लेकिन साथ में रियल खांसेंगे और कुछ है जो अलग तरीके से जैसे है जो खांस सकते हैं। तो चलो फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं। तो जब खांसते हैं तो यहाँ पे देखिए कितना ज़्यादा असर है जो गले पे पड़ता है। जब भी है जो कोई खांसता है, जिसको खांसी जुकाम हो जाता है, तो उस समय सबसे ज़्यादा असर है जो हमारे गले में है जो पड़ता है। तो अभी आप देख सकते हो कि इस तरीके से जब हम खांस रहे तो हमारा गला है जो यहाँ से देख किस तरीके से मूवमेंट कर रहा है। और देखिए तो फ्रेंड्स, ये वीडियो है जो आप लोगों को कैसा लगा? अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और चैनल पे फर्स्ट बार आए हो तो चैनल को ज़रूर ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक बाय बाय, टेक केयर।